मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, ये जानकर आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होने वाला है। सबसे पहले हम लोगों ने कभी ऐसा नहीं सोचा था कि मूवीज में जो हॉर्स की दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी आवाज होती ही नहीं है, वो तो कुछ कोकोनट को कुछ इस तरह से पटकने की आवाज होती है। नेक्स्ट, मूवीज में तो आप लोगों ने डायनासोर्स की डरावनी आवाज को जरूर सुनी होगी, जिसे साउंड आर्टिस्ट बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लायंस की दहाड़ने की आवाज और कई जानवरों की अलग अलग आवाजों को इकट्ठा करके मर्ज कर दिया जाता है और एडिटिंग की मदद से डायनासोर की आवाज को ज्यादा से ज्यादा डरावना बना दिया जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक।